नमस्कार दोस्तों, आज आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल में जिसका नाम है टेक्निकल खान। मैं अवतार खान आज आपको सभी कंपोनेंट के बारे में बताऊंगा, उनके प्राइस लिस्ट बताऊंगा जो मैंने इस बिल्ड में मैंने यूज़ करे हैं। और दोस्तों ये बिल्ड जो है 50,000 का रहेगा, लेकिन इसमें कुछ कंपोनेंट जो है मेरे अभी आई नहीं है, इसलिए मैं इसको 45,000 का मैं आपको इसमें बिल्ड दिखाऊंगा, क्योंकि उतने ही मेरे अभी मुझे पर अवेलेबल है, क्योंकि अभी मेरे पास पूरे कंपोनेंट डिलीवर नहीं हुए। तो दोस्तों एक कंपोनेंट का मैं नाम बताना भूल गया था जो बेसिक होता है, जो जिसमें सारे कंपोनेंट लगते हैं, वो है कैबिनेट। तो मैंने इसमें जो कैबिनेट यूज़ करा है वो BBC का हैवी गेमिंग कैबिनेट है, जो कि बहुत ही अच्छा बजट रेंज में बहुत ही अच्छा कैबिनेट है। इसमें 2 SSD लगती हैं, 2 हार्ड डिस्क लगते हैं बढ़िया वाली WD की, या कोई सी भी आप सीक्रेट्स की लगा सकते हैं, और 2 इसमें DVD राइटर लगते हैं। और दोस्तों इसमें 3 कूलिंग फ़ैन भी लगते हैं। दोस्तों इसमें एक फ्रंट USB 3.0 मिल जाता है आपको, और एक 3.2.0। तो दोस्तों ये जो मुझे पड़ा कैबिनेट अमेज़ॉन से 1,749 रुपये का। तो दोस्तों ज़्यादा देरी ना करके, इस वीडियो को लेट करना करके हम इस वीडियो को आगे बढ़ाते। तो चलिए आगे देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज आपका सभी का स्वागत है मेरे चैनल में फिर से टेक्निकल खान वर्ल्ड में। आज मैं आपको पूरा PC बिल्ड करके दिखाऊंगा। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि मैं PC बिल्ड करके दिखाऊंगा, तो आज मेरे पास सारे कंपोनेंट जमा हो चुके हैं। बस एक DVD राइटर अभी आना बाकी है और एक UPS। उसके बारे में मैं आपको पूरा स्पेसिफिकेशन बाद में बताऊंगा, उसको जोड़ के। फिलहाल के लिए मैंने जो जितने भी सारे ये कंपोनेंट मैंने जमा कर रखे हैं, इनके बारे में आपको पूरा स्पेसिफिकेशन कितने मुझे मैंने सारे जो पार्ट्स हैं मैंने अमेज़ॉन से बाय कर रखे हैं। तो सबसे पहले जो मैं अगर बात करूँ मदरबोर्ड की, तो मैंने मदरबोर्ड MSI का H110 Pro VS Plus खरीदा है, जो कि मुझे 4,500 कुछ का पड़ा। और उसके बाद जो मैंने प्रोसेसर खरीदा है वो है इंटेल का Pentium G4400, जो ये है स्काईलेक का आर्किटेक्चर में है, 6th जनरेशन का ये प्रोसेसर है। ये भी मुझे 4,500 का पड़ा। और रही बात, तो मैंने कॉर्सेर का ना लेके, ना ही कूलर मास्टर का लेके, ना ही किसी और का लेके मैंने एक सस्ता सा ज़ेब्रोनिक का SMP ले लिया है, जो कि मुझे पड़ा है 600 रुपये का। अब बात करते हैं रैम की। तो रैम की मैंने ली है क्रूशल की DDR4 8GB की 2133 मेगाहर्ट्ज़ की, जो मेरे मदरबोर्ड में सपोर्ट होती है। ये मुझे पड़ी 7,000 रुपये की। अब बात करते हैं ये हार्ड डिस्क की। हार्ड डिस्क के लिए मैंने ये 2 हार्ड डिस्क ले रखी। एक जो मैंने सॉफ्टवेयर के लिए ले रखी है वो 320GB की है, जो कि मुझे 2,000 की पड़ी। और एक 2 टेराबाइट की मैंने ली है हार्ड डिस्क WD की, वेस्टर्न डिजिटल दोनों ही WD की है, वेस्टर्न डिजिटल। ये 2 टेराबाइट की, जो कि मैं अदर वर्क के लिए मैं यूज़ करूँगा। और कीबोर्ड और माउस के लिए मैंने यूज़ करा वायरलेस डेल के लिए, और ये मुझे पड़ा है 1,400 कुछ का। और ये जो हार्ड ड्राइव है, ये हार्ड ड्राइव मैंने ली थी 6,500 की, मुझे ऑनलाइन मिली। अमेज़ॉन में जो है प्राइस के ऊपर नीचे रेट बढ़ते रहते हैं, इसलिए जब मैंने लिए थे तब रेट ज़्यादा थे, अब शायद कम हो गए होंगे। और एक मैंने कूलिंग फ़ैन लिया है माकू का, ये मुझे पड़ा 350 रुपये का। और अब हाल ही में मेन होती है ग्राफिक कार्ड। तो ग्राफिक कार्ड मैंने लिया है 12,000 रुपये का, जो कि है NVIDIA का Zotac 1050 OC एडिशन है ये। और लास्ट में आती है LED मैंने LG की ली है 18.5 इंच, HDMI पोर्ट भी है, और इसमें ये मुझे पड़ी 6,000 रुपये की। तो दोस्तों अब अगले बिल्ड में मैं आपको ये सारा प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि कैसे इसको बिल्ड करते हैं, कैसे करते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी। तो मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।